नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि आपके पास ओप्पो रेनो 13 प्रो 5G मोबाइल है। तो उस मोबाइल में आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो तो किस तरह से मोबाइल में मनपसंद का रिंगटोन कैसे चेंज कर पाओगे। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लेना है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद रिंगटोन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको क्लासेस थीम्स पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके फोन में बहुत सारी रिंगटोन दिख जाएंगी। तो जो रिंगटोन आपको पसंद है उस पर इस तरीके से क्लिक कर देना है। जिसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर रिंगटोन चेंज हो जाएगी। दोस्तों, इस तरीके से आप मनपसंद की रिंगटोन चेंज कर पाओगे।